that little mouse, 'cause I'm an albatross. हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। मेरा नाम हरीश है एंड आप लोग देख रहे हैं आर रिएक्शन एंड न्यूज़। सो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो एक मतलब के डिफेंस से रिलेटेड है एंड उसमें क्या कहते हैं टॉप 5 वर्ल्ड के फाइटर जेट हैं, मतलब के लड़ाकू विमान। सो देखते हैं भाई, उनमें से शायद अपनी दोनों कंट्रीज में से किसी का भी एक विमान निकल आया है। तो देखते हैं कैसी ये वीडियो। तो उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर कर दीजिएगा एंड छोटी सी घंटी को जरूर दबा दीजिएगा, जिससे मेरी वीडियो आपके पास जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं लड़ाकू विमानों के बारे में। दोस्तों, किसी भी देश की क्षमता को उसकी सैन्य शक्ति से आंका जाता है और इसमें लड़ाकू विमानों की अहम भूमिका होती है। जब किसी सेना को दुश्मन पर हमला करना हो, आकाश या समुद्र में किसी दुश्मन के जहाज को नष्ट करना हो या दुश्मन का सफाया करना हो, दोस्तों इसके लिए अगर किसी देश को आवश्यकता है तो वह फाइटर प्लेन्स की, जो पलक झपकते ही दुश्मन को नस्तनाबूद कर दे। दोस्तों, यही कारण है कि दुनिया में जिस भी देश के पास सक्षम सेना है वह पूरी दुनिया पर राज करता है। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं दुनिया के 5 सबसे शक्तिशाली लड़ाकू विमान, जिन्हें देखते ही दुश्मन कांप उठते हैं। दोस्तों, इनमें 5वें नंबर पर है F-22 रैप्टर। दोस्तों, यह रैप्टर विमान स्टील टेक्नोलॉजी से लैस है, जिसके कारण वह दुनिया के किसी भी रडार की पकड़ से बाहर है, जो बेहद कम समय में दुनिया के किसी भी कोने में हमला करने में सक्षम है। दोस्तों, यह विमान अमेरिका के लॉकहीड मार्टिन द्वारा निर्मित प्लेन है। दोस्तों, कई देशों ने अमेरिका से इसे खरीदने में रुचि दिखाई, पर उसने एक खास कानून बनाकर किसी भी दूसरे देश की पहुंच से इसे बाहर कर दिया। अमेरिका इसे किसी भी देश को नहीं बेचेगा और ये बहुत महंगा है। दोस्तों, अगर जापानी से खरीदता है तो जापान के कुल सैन्य खर्च का 1% इसे खरीदने में चला जाएगा। हालांकि अब इसके उत्पादन पर अमेरिका कांग्रेस ने रोक लगा दी है, लेकिन आने वाले कुछ सालों तक ये अपनी श्रेणी में बेहतरीन फाइटर विमान बना रहेगा। दोस्तों, चौथे नंबर पर है डेजॉल्ट राफेल। डेजॉल्ट एविएशन द्वारा बनाया हुआ यह विमान फ्रांस की सेना का मुख्य हिस्सा है। यह हर तकनीक में सक्षम होने के साथ साथ परमाणु बम ले जाने में भी सक्षम है। इस फाइटर प्लेन ने लीबिया, इराक, अफगानिस्तान के हमलों में अपना दम दिखाया है। इस प्लेन का अपना रडार सिस्टम है जो किसी भी खतरे से बचाता है और दुश्मनों के ठिकानों का पता लगाकर उन्हें नष्ट करने की क्षमता रखता है। दोस्तों, अब इसे भारतीय सेना में भी तैनात किया जा रहा है, तो यह विमान सिंगल और डबल सीटर श्रेणियों में भी उपलब्ध है। तीसरे नंबर पर है चीन का लड़ाकू विमान चेंगडू J-10। दोस्तों, मौजूदा समय में ये चीन का अचूक हथियार है। दोस्तों, चेंगडू J-10 किसी भी मौसम में किसी भी लक्ष्य पर तेजी से हमला करने में सक्षम है। दोस्तों, यह विमान लेजर गाइडेड बॉम्ब टेक्निक से लैस है, जो इसकी मारक क्षमता को और बढ़ाता है। दोस्तों, यह विमान एक ही उड़ान में कई स्थानों पर बमबारी करने में सक्षम है। मौजूदा समय में चीनी सेना चेंगडू J-10 के 400 विमानों का इस्तेमाल कर रही है, जिसमें से एक उसने पाकिस्तान सेना को भी दिया है। पाकिस्तान सेना ने उसका नाम थंडर रखा है। और दोस्तों, दूसरे नंबर पर आता है सुखोई PAK-FA। तो यह विमान आज के सबसे खतरनाक लड़ाकू विमानों में से एक है। यह विमान 5वीं पीढ़ी का सबसे उन्नत विमान है, जो कि भारत और रूस के संयुक्त प्रयासों के द्वारा बनाया जा रहा है। दोस्तों, यह विमान सिंगल सीटर और डबल सीटर दोनों श्रेणी में बनाए जा रहे हैं। दोस्तों, सुखोई T-50 के नाम से ही दुश्मन देशों के पसीने छूटने लगते हैं। इसके आते ही इंडिया और रूस पूरी तरह से लड़ाकू विमानों के क्षेत्र में आत्मनिर्भर हो जाएंगे। दोस्तों, ये विमान भी स्टील टेक्नोलॉजी से लैस होंगे, जो किसी भी रडार की पकड़ से बाहर होंगे। दोस्तों, अभी तक रूस के पास में स्टील टेक्नोलॉजी से लैस एक भी विमान नहीं है। इसके आ जाने से भारत और रूस दुनिया से एक कदम आगे होंगे। इसके बाद पहले नंबर पर आता है F-35 लाइटनिंग। दोस्तों, अमेरिका के लॉकहीड मार्टिन द्वारा निर्मित यह विमान 5वीं पीढ़ी का सबसे घातक विमान है। धरती और आकाश दोनों में ही दुश्मनों को जवाब देने की विशेष मारक क्षमता रखता है। दोस्तों, स्टील टेक्नोलॉजी से लैस यह विमान मौजूदा समय का सबसे घातक लड़ाकू विमान है। दोस्तों, इसकी तकनीक इसे दुनिया के सभी विमानों से ताकतवर बनाती है। इस लड़ाकू विमान को अमेरिका ने रैप्टर लड़ाकू विमानों की अगली पीढ़ी के तौर पर विकसित किया है, जिसे वह दुनिया के शक्तिशाली देशों जापान, इजराइल, दक्षिण कोरिया, लीबिया आदि को देगा, जिसके लिए समझौते भी हो चुके हैं। यह विमान निर्वात रूप से दुनिया के किसी भी कोने में हमला करने में सक्षम है, जिसे रोकने की ताकत अभी तक विकसित नहीं हो पाई है। दोस्तों, यह विमान 150 की संख्या में ही तैयार हैं, जिसके दम पर अमेरिका ने अपना दबदबा पूरी दुनिया पर बना लिया है। इस पर और भी विमानों और हथियारों की तैनाती की जा सकती है। दोस्तों, इसकी यही खास बात इसे दुनिया के सभी विमानों से अलग बनाती है और दुनिया का नंबर 1 लड़ाकू विमान बनाती है। दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना न भूलें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो और देखना चाहते तो फ्रेंड्स, ये थी वीडियो। और मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था कि भाई
पहले ही बताया था कि इसमें शायद अपनी दोनों कंट्रीज़ में से किसी एक कंट्री का भी विमान होगा तो यार बहुत अच्छी बात है। सो इसमें क्या कहते हैं, पाकिस्तान का निकल आया, सो कॉन्ग्रेचुलेशन। एंड उसमें था वो क्या कहते हैं उसको, JF-17 थंडर, जो कि चाइना ने अभी पाकिस्तान को दिया है और पाकिस्तान आर्मी से काफ़ी समय से शायद यूज़ ही कर रही है। मैंने इसके बारे में सुना है, मेरे को पहले इसके बारे में नहीं पता था, लेकिन उन्होंने JF-17 थंडर बोला तो उसके बाद मुझे समझ में आया। और ये काफ़ी चलो टॉप 5 लिस्ट में तो है इसका नाम। और फिर इसके बाद आते हैं, मैंने जो 4th नंबर पे आया था उसमें बताया था ये राफेल भाई क्या कहते हैं, एक फ्रांस का फाइटर जेट है। तो इसको इंडिया बाय कर रहा है, मतलब कि खरीद रहा है इसे, मतलब कि 30 से 36 राफेल फाइटर जेट को इंडिया खरीदेगा। तो इसकी डील हो चुकी है और ये 2019 की लगभग अप्रैल या मई में इसकी डिलीवरी स्टार्ट हो जाएगी। और ये काफ़ी अच्छा विमान है। तो इसकी जो सौदा हुआ था वो 36 राफेल विमान का हुआ था। और अभी इंडियन आर्मी को 110 लड़ाकू विमान और चाहिए, जिसके लिए काफ़ी कंपनी हैं जैसे कि लॉकहीड मार्टिन है और भी हैं, रशिया की है कोई, और मतलब फ्रांस का राफेल उन्होंने दोबारा रखा है। तो इसमें 6 फाइटर जेट रखे गए हैं। इनमें से इंडियन आर्मी को चूज़ करना है कि भाई उनको कौन सा फाइटर जेट चाहिए। तो अगर जो मतलब कि कोई सी भी उनमें से कोई एक कंपनी का जो फाइटर जेट वो पसंद आ गया, तो भाई इंडियन आर्मी इनमें से 110 फाइटर जेट खरीदेगी। और फिर आई भाई इसमें एक मैं आपको इन्फॉर्मेशन बता दूं कि इसमें अभी रूस और इंडिया के साथ मिलकर ये एक लड़ाकू विमान बनाया जा रहा है 5th जनरेशन का। तो इसमें एक नई न्यूज़ ये है फ्रेंड्स के, शायद ये थोड़ी नई तो है लेकिन पुरानी भी है थोड़ी, क्योंकि इंडिया ने रूस के साथ इसको बनाने के लिए जो सौदा था उसको बंद कर दिया, मतलब कि हटा दिया है। क्योंकि इसमें का जितना इसको बनाने में खर्चा आ रहा था वो काफ़ी ज़्यादा था, इसलिए इंडिया ने इससे अपने हाथ खींच लिए और रूस अब इसे अकेला ही बना रहा है। लेकिन इंडियन एयरफोर्स ने ये कहा है, इंडियन मिलिट्री एंड इंडियन डिफेंस रिलेटेड जितने भी जानकार हैं उन्होंने ये कहा है कि भाई अगर हमको इसमें ज़रा सा भी कुछ भी और मतलब कि लगा के हमें इसमें आना चाहिए तो हम आ सकते हैं। और उसने भी बोला है कि अगर आपको बीच में से मतलब कि आना हो तो इसमें आप दोबारा से आ सकते हैं। और वैसे इसमें इंडिया ने 1,500 करोड़ रुपये इसमें लगाए थे, जो कि अभी चले गए हैं, मतलब कि पानी में डूब गए, सीधी बात यही है। तो भाई चलो पहली बात तो ये है दोनों कंट्री के चलो विमान तो आ गए इसमें, और यही मैं देख रहा था इसमें है क्या नहीं है, तो दोनों के आ गए। और इसमें से एक मतलब कि आपका आ गया है जो अभी करंट में है, लेकिन इंडिया का भी आया नहीं है, तो आने वाला है, ठीक है। तो इतनी थी न्यूज़ एंड ये वीडियो। तो आपको अगर पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा इस चैनल को।